budget. So, all of you take sum number 7 and 15, check the homework. फिफ्टीन सम वॉज क्वाइट सिंपल होप ऑल ऑफ यूर गॉट दैट फिफ्टीन सम में कुछ रहा नहीं इतना वेजेस पेड टू प्रदीप वेर रॉन्गली डेबिटेड टू हिज पर्सनल अकाउंट व्हाट इज द करेक्ट एंट्री फॉर वेजेस पेड वेजेस टू कैश इट वॉज रॉन्गली डेबिटेड टू हिज पर्सनल अकाउंट प्रदीप टू कैश रिवर्स इज कैश टू प्रदीप एंड रेक्टिफाइड इज वेजेस टू प्रदीप बराबर है देन Advertisement expense 9100 paid to Pratishthi Ad Limited was debited to Pratishthi Ad. What is the correct entry for paying advertisement expense? Advertisement to cash. And wrong entry? Pratishthi to cash. Reverse is cash to Pratishthi, rectified is advertising to Pratishthi. For that, both were errors of principle. Third one, received so rent paid to landlord Dilip was debited to his personal account. Well, the correct entry for paying rent is rent to cash. Wrong is Dilip to cash. Reverse is cash to Dilip. Rectified is rent to Dilip. Rent to Dilip is rectified. Fourth one, received interest was credited to rent 500. Correct entry is cash to interest. Wrong hai cash to rent. Reverse is rent to cash. Rectified is rent to interest. Error of commission tha. Repairing charges 1500 paid to motor mechanic Sharad were debited to his personal account. What is the correct entry for paying repairs? Repairs to cash. Wrong is Sharad to cash. Reverse is cash to Sharad. And rectified is repairs to Sharad. The last one, cash purchases of 8300 from Siddhi Traders were debited to Siddhi Traders account. Correct tha? Purchase to cash. Wrong is Siddhi to cash. Reverse hai cash to Siddhi and rectified hai purchase to Siddhi. All were mostly errors of principle and commission ka two side. Seventh one was important. Seventh one was very important, sir. Check seventh ka answers. Salary paid 16,000 to Pinal was debited to Pinal's account. Correct tha salary to cash. Now we have Pinal to cash. Reverse hai cash to Pinal. Rectified hai salary to Pinal. This was error of principle. Salary and penal come expense, right? That is error of principle. First one aaya, correct, rectified is salary to penal, all of you got that? Next one, goods purchased 3500 from Ajay were recorded as 35,000 in purchase book. Idhar kaafi log ka gadbad ho jata hai. Many students do mistake in this part. What is the correct entry? Purchase to Ajay 3,500. और वहां पे क्या दिया वॉज इट एन एरर इन अ पर्टिकुलर अकाउंट ये एंटायर बुक दे दिया मतलब दोनों ही रॉन्ग है डेबिट बी और क्रेडिट बी तो रॉन्ग एंट्री होएगा परचेज टू अजय 35,000 दोनों में 35,000 इज इट क्लियर करेक्ट था परचेज टू अजय 3,500 रॉन्ग में दोनों में 35,000 परचेज में भी 35,000 अजय क्योंकि बुक में रॉन्ग किया अगर आपने जर्नल में रॉन्ग किया तो लेजर ऑटोमेटिकली ही हो जाएगा इसे क्लियर सो करेक्ट था परचेज टू अजय 3500 रॉन्ग है परचेज टू अजय 35,000 रिवर्स है अजय टू परचेज 35,000 एंड रेक्टिफाइड है अजय टू परचेज 31,500 अजय टू परचेज 31,500 ओके नेक्स्ट वन कम अहेड थर्ड वन 1600 बिफोर प्रिंटिंग बिल was posted on the credit side of printing bill account. What is the correct entry for printing? Printing expense to cash. It was posted to the credit of printing account. Locha kisme maar hai? Cash wrong hai kya? Cash right hai. What is the wrong part? Dash to cash to print. Reverse is printing cash to dash. And rectified is printing to suspense 3200. Printing to suspense 3200. Purchase goods from Rajesh were 7,700 were not posted to his account from purchase book. What is the correct entry? Purchase to Rajesh. Locha kisme bhara wapas? Rajesh. Rajesh mein post nahi hua hai.
परचेज में तो हो गया, व्हाट इज द रॉन्ग पार्ट? परचेज टू डैश, रिवर्स इज डैश टू परचेज, एंड रेक्टिफाइड इज सस्पेंस टू राजेश. सस्पेंस टू राजेश अमाउंट इज 7,700. ये लास्ट को तो मैंने लास्ट टाइम भी डिस्कस किए थे. फ्रेट पेड 8,300 और पोस्टेड ट्वाइस टू फ्रेट अकाउंट. करेक्ट था फ्रेट टू कैश 8,300. ये दो बार ही फ्रेट में लिख दिया. व्हाट इज द रॉन्ग पार्ट? फ्रेट टू डैश टू कैश. फ्रेट में लिखा आपने 16,600. डैश इज 8,300 एंड कैश इज ऑल्सो 8,300. इज इट क्लियर? इट इज फ्रेट टू कैश टू डैश 16,600, 8,300 एंड 8,300. कट इट. रॉन्ग पार्ट समझ में आया? पोस्टेड दो बार फ्रेट में लिखा हुआ है, कैश में दो बार नहीं लिखा, फ्रेट में दो बार लिखा. तो करेक्ट था फ्रेट टू कैश 8,300. रॉन्ग था फ्रेट में 16,600 टू कैश टू डैश. रिवर्स है डैश कैश टू फ्रेट. एंड रेक्टिफाइड इज सस्पेंस टू फ्रेट 8,300. सस्पेंस टू फ्रेट 8,300. नेक्स्ट वन, लास्ट वन. टोटल ऑफ परचेज बुक 23,000 वॉज पोस्टेड टू परचेज अकाउंट एज 13,000. Which type of error was that? Casting error. This was totally error. 23 का आपने 13 बता दिया, तो ज्यादा बताया कि कम? कम बता दिया, तो बढ़ाना है. तो परचेज टू सस्पेंस 10,000. परचेज टू सस्पेंस 10,000. सस्पेंस अकाउंट शुड टैली, आई थिंक इट टैलीज ऑन 46,000. That's right. 16,000. Sorry. It says it tallies on 16,000. Didn't make a suspense for this. Check. 16 पे टैली हो रहा है क्या? चेक करो. व्हाट इज द ओपनिंग बैलेंस ऑफ सस्पेंस विच साइड? क्रेडिट साइड. बाय बैलेंस बीडी मिला, बाय बैलेंस बीडी 2,800. देन पोस्टिंग चेक कर लो सस्पेंस का फटाफट. बाय बैलेंस बीडी के नीचे बाय प्रिंटिंग है 3,200 मिला. बाय प्रिंटिंग आया 3,200. फिर बाय परचेज 10,000. टू फ्रेट 8,300 एंड टू राजेश 7,700. लोचा सबका सेकेंड एंट्री में हुआ होगा. सेकेंड एंट्री वापस रिपीट कर रहा हूं. करेक्ट एंट्री थी परचेज टू राजेश, परचेज टू अजय 3,500. रॉन्ग एंट्री है परचेज टू अजय 35,000. बुक में लोचा मारा. बुक ही गलत है तो लेजर गलत ही है. तो रॉन्ग एंट्री में दोनों में 35, परचेज 35,000 टू अजय 35,000. दैट इज नॉट डैश, दैट इज सेकंड एंट्री. ये जनरल क्या है? रिवर्स है अजय टू परचेज. रेक्टिफाइड भी अजय टू परचेज 31,500. देयर इज नो सस्पेंस इन द सेकंड ट्रांजैक्शन. देयर इज नो सस्पेंस. इट्स अजय टू परचेज 31,500. अजय टू परचेज 31,500. क्यों ऐसा हुआ? बुक, बुक ही रॉन्ग है तो जर्नल लेजर दोनों रॉन्ग है, दोनों ही अकाउंट. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. टेक आउट सम नंबर 8 और ऑल ऑफ यू टेक सम नंबर 8. अभी आज कुछ नया कर. हाँ बोल. किसकी? अजय टू परचेज 31,500. रीड आउट इन द होमवर्क सम्स. टेल मी 15 वॉज सिंपल आई थिंक. 15 में सीधा सीधा था, नो सस्पेंस. 7th वाले में सस्पेंस था. सस्पेंस सारी जो 16 था. टेक सम नंबर 8. 7th का कौन सा? प्रिंटिंग बिल वॉज पोस्टेड टू द क्रेडिट ऑफ प्रिंटिंग अकाउंट. करेक्ट था प्रिंटिंग टू कैश 1,600. रॉन्ग इज डैश टू कैश टू प्रिंटिंग. प्रिंटिंग क्रेडिट हुआ ना, लोचा प्रिंटिंग में मारा. कैश इज राइट ओनली. सो डैश टू कैश टू प्रिंटिंग. रिवर्स इज प्रिंटिंग कैश टू डैश एंड रेक्टिफाइड इज प्रिंटिंग टू सस्पेंस 32,100. प्रिंटिंग टू सस्पेंस 32,100. दैट्स योर रेक्टिफाइड. थर्ड वन ड्रॉ कर लो. 8th सम.
रॉन्ग रिवर्स करेक्ट एंड रेक्टिफाइड. सम नंबर 8 देखो सब लोग ध्यान से. लास्ट बेंच इज स्टॉप टॉपिक. ट्रायल बैलेंस ऑफ महादेव वॉज नॉट टैली. ट्रायल बैलेंस ऑफ महादेव डिड नॉट टैली. सिद्ध डिफरेंस वॉज ट्रांसफर्ड टू सस्पेंस अकाउंट. ऑन इन्वेस्टिगेशन द फॉलोइंग एरर्स वेर नोटिस. सब नंबर 8 वी आर. मुझे बताओ आपको शुरुआत में कोई सस्पेंस का बैलेंस दिया हुआ है? दिया ही नहीं. कैन यू सी एनी सस्पेंस अकाउंट बैलेंस? नो. तो दिस इज द टाइप एनएम एंड मिटी बाई आर. इसमें क्या है, आपको शुरुआत में बैलेंस ही नहीं है. नॉर्मली दिया होता है, हम पोस्ट करते हैं, टैली हो जाता है, बट यहाँ पे बैलेंस नहीं दिया. तो जब सस्पेंस अकाउंट बनाऊंगा तो बताता हूँ हाउ टू टैकल दिस. वो है रेक्टिफिकेशन तो नॉर्मल है, सस्पेंस अकाउंट में थोड़ा सा अलग हो जाएगा. देखिए फर्स्ट वन, लोन टेकन फ्रॉम बैंक ऑफ बड़ौदा वॉज क्रेडिटेड टू महादेव कैपिटल. व्हाट इज द करेक्ट एंट्री फॉर टेकिंग अ लोन? बैंक टू बैंक लोन. पैसा आया और बैंक लोन इज अ लायबिलिटी. ये सुनो, करेक्ट एंट्री आया आपको बैंक टू बैंक लोन 15,000. करेक्ट एंट्री था बैंक टू बैंक लोन 15,000. लोन लिया, एसेट बढ़ा, लोन बढ़ा. क्या गलत हुआ? वॉज क्रेडिटेड टू महादेव कैपिटल. व्हाट इज द रॉन्ग एंट्री? बैंक टू कैपिटल. करना था लोन, कर दिया कैपिटल. व्हाट इज द टाइप ऑफ एरर? कमीशन. लॉन्ग टर्म आइटम है दोनों. रिवर्स करो यू गेट कैपिटल टू बैंक. कैन यू कैंसल आउट ऑन एनीथिंग? बैंक नलिफाइड. व्हाट आर यू लेफ्ट? कैपिटल टू बैंक लोन. दैट इज 15,000. इज इट क्लियर? कैपिटल टू बैंक लोन दैट इज 15,000. क्लियर? फर्स्ट वन. सेकेंड वन, डिफेक्टिव गुड्स रिटर्न बाय हरी ऑफ 390 स्टैंड्स डेबिटेड टू हरीज अकाउंट दो एंटर्ड करेक्टली इन द सेल्स रिटर्न्स. व्हाट इज द करेक्ट रिटर्न? सेल्स रिटर्न टू हरी. हरी भैया ने रिटर्न किया तो सेल्स रिटर्न टू हरी. अमाउंट इज 390. रीड प्रॉपरली. It stands debited to Hari, though correctly entered in sales return book. So, Rocha kisme? Hari. Hari mein. Sales return to right here. Can you tell me the wrong name? Hari sales return to debit. Sales return account debit or Hari account? Debit. Dono ko debit kar. Sales return correct tha. Hari ko credit dene ke wali debit de di. So, credit mein kuch bacha? Credit mein kuch nahi hai. Dash means there is no effect on the credit side. It is empty. You reverse it, you get dash to sales returns to Hari. Can you cancel out on anything? Can you cancel out on anything? I think you can cancel out on sales return. Can you cancel Hari? Hari, both are on credit side, you can't. So your rectified entry is suspense to Hari. Suspense to Hari 780. Double ho jayega. बताया था जब किसी अकाउंट को डेबिट का क्रेडिट या क्रेडिट का डेबिट दे देते तो डबल इफेक्ट देना पड़ेगा. हरी को डेबिट देने के लिए क्रेडिट कर दिया, सुधारते वक्त डबल इफेक्ट से ही काम होगा. ओके, गॉट इट. सी द थर्ड वन. अ क्रेडिट सेल ऑफ 6,800 टू यादव ट्रेडर्स वॉज नॉट पोस्टेड फ्रॉम सेल्स बुक टू यादव ट्रेडर्स अकाउंट. What is the correct entry for sales? Yadav to sales. Value is 6,800. It was not posted to Yadav Traders account from sales book. So, Rocha, Yadav Traders. Okay, usme likha nahi hai.
So dash to sales. Which type of error? Partial omission. Partial omission. Very good. Are you able to recognize all of you? Samajh aa raha hai? Wrong entry. You get sales to dash. You can cancel out sales. What are you left with? Yadav to suspects. Yadav to suspects. Partial omission error. What if ऐसा दिया होता कि it wasn't recorded at all? Complete omission. So complete omission, debit भी खाली, credit भी खाली है. Dash dash. ये लोचा आपने यादव ट्रेडर्स में किया, not in sales book. Sales book was correct. Next one. Office salary includes 1500 paid for wages to work. इसका मतलब क्या हो? Office salary include wages pay. मतलब actually आपने क्या pay किया? Wages. Wages. लेकिन आपने include किसमें कर दिया? Salary. So what is the correct thing? Wages to cash. Wages to cash. Amount is I think 1500. Correct the wages to cash. You have included it wrongly into salary. So it is salary to cash. फरक है दोनों में. Wages factory वाले worker को दिया जाता है, salary office वाले employee. Reverse it, you get cash to salary. Then cancel out cash. You are left with wages to salary. Wages to salary. Which is the type of error? Commission. This is short term ka mix up. So that is error of commission. Yes, Rajvi. Error of commission. Getting that? Better than my wrong part. Next one. Amount due to Govindrao 655 was brought forward as 555. सोचो कौन सा टाइप का है? कास्टिंग एरर. वेरी गुड. बैलेंस को लाने का, लेके जाने का, ब्रॉड फॉरवर्ड, कैरी फॉरवर्ड, टोटलिंग का कोई एंट्री नहीं है. तो बैलेंस ड्यू टू गोविंदराव, मतलब हु इज गोविंदराव? क्रेडिटर. तब उसको पैसा देना है. तो व्हाट इज द नॉर्मल बैलेंस ऑफ क्रेडिटर? क्रेडिट बैलेंस. क्रेडिट बैलेंस था आपका, था 655 का आपने 555 लाया. तो ज्यादा बता दिया कि कम बता दिया, तो उसको बढ़ाना है. क्रेडिट को बढ़ाना, तो गिव इट अ फर्दर क्रेडिट. इज देयर एनी रॉन्ग रिवर्स करेक्ट फॉर दिस? व्हाट्स योर रेक्टिफायर? सस्पेंस टू गोविंद राव. सस्पेंस टू गोविंद राव. दैट इज हाउ मच? 100. 100 रुपए से आपने इसको क्या कर दिया? गलती से कम कर दिया था. 100 रुपए से आपने कम कर दिया था, तो बढ़ा दिया यहां. Suspense to Govind Rao. What it? Next one. Amount due from Krishna 890 has been written off as bad debts, but the same was not posted to bad debts. बंदे से पैसा लेना था, पैसा दिया नहीं, bad हो गया. So what is the correct entry for bad debts? Bad debts to debtor, that is naam diya. Bad debts to Krishna. Correct entry tha bad debts to Krishna. You know this, right? Bad debts loss bada or Krishna debtor ghata. 890. Expense bada or asset ghata. Bad debts to Krishna. It was not posted to bad debts account. Locha this man. Dono mein ki sirf bad debts. Sirf bad debts. Which type of error? Partial error. So wrong is dash to Krishna. Krishna mein hua hai, bad debts mein nahi. Reverse it, you get Krishna to dash. And Krishna, Krishna cancel hoke milega bad debts to suspense. Bad debts to suspense. That's how much? 8. The keywords are posted, debited, credited to a particular account. If it is posted, debited, credited, then the mistake is in only that account. If it is in the entire book, entire journal, journal is wrong, then both wrong. Debit or credit. Wait, keywords. Make a suspense account.
But there is a magic thing over here, peculiarity. There is no opening balance given. And this is speciality of NMT bank. Opening balance nahi degi aapko. To kya karne ka in such a situation? सस्पेंस अकाउंट का ओपनिंग बैलेंस जब भी ना दिया हो तो आप क्या करोगे, पहला लाइन छोड़ दो, लीव द फर्स्ट लाइन ब्लैंक, देन यू मेक द सस्पेंस, लीव द फर्स्ट लाइन ब्लैंक एंड देन स्टार्ट पोस्टिंग द नॉर्मल। आई थिंक पहले में तो सस्पेंस नहीं है, सस्पेंस टू हरी है, तो सस्पेंस में टू हरी 780, यादव टू सस्पेंस, सस्पेंस में बाय यादव, नॉर्मल पोस्टिंग कर रहा हूं, एक लाइन छोड़ गया, पहला लाइन छोड़, वेजेस टू सैलरी सस्पेंस टू गोविंद राव, सस्पेंस में टू गोविंद राव, दैट इज 100 रुपीस, एंड बैड डेट्स टू सस्पेंस, सस्पेंस में बाय बैड डेट्स, दैट इज 8 बैड डेट्स। टोटल Now what do you do at the end? Once you are done with the posting part, I did what? I just left the first line blank. Did the normal posting. Okay? Now you get the difference. Now you get the difference in this account. Which side is heavier? Credit bada dikh raha aapko 7690. Mila aapko? 7690 hai. Credit bada hai. 7690. Bada wala to sab dono baaju likh. तो जैसे बैलेंस करते हो वैसे ही छोटू को माइनस किया, तो माइनस करने के बाद कितना मिलता है? नॉर्मली हम उसको क्लोजिंग बैलेंस लिखते हो, ये क्लोजिंग बैलेंस नहीं लिखना है, यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस, बस इतना सा फर्क है। तो शुरुआत का बैलेंस बन जाएगा 6810। मतलब आप क्या बताना चाह रहे हो कि ओपनिंग बैलेंस भले ही ना दिया है, हमने ढूंढ लिया ये ओपनिंग बैलेंस था 6810, फिर हमने पोस्ट किया और फिर ये टैली हो गया। सर ये राइट है कि रॉन्ग, कैसे पता चलेगा? पता ही नहीं चलेगा, दैट्स व्हाई एनएमटी बाय आता है, क्योंकि अगर बैलेंस दिया है ना तो आप झोल झाल करके जबरदस्ती टैली कर सकते हो, आपको ओपनिंग बैलेंस पता है तो कहीं ना कहीं डेबिट क्रेडिट एडजस्ट करके यू कैन टैली द सम। एनएमटी बाय थोड़ा शान है तो ओपनिंग बैलेंस ही नहीं देगा, तो आप ढूंढो सर राइट है कि रॉन्ग मालूम ही नहीं पड़ेगा, आपको 100% एक्यूरेसी पता होनी चाहिए ये एंट्रीज राइट है, अगर ये एंट्रीज राइट है तो ही आपको ओपनिंग बैलेंस राइट होगा, देयर इज नो वे टू चेक वेदर इट इज राइट और ओके।